बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गैस अभी मैं इसलिए रेडी हुआ हूँ तो कि आज हम जाएंगे, आज हम ट्रेन में कहीं जाएंगे। तो गैस अभी वो जो है 4 बजे और 4 बजे की ट्रेन थी और आज हम पता नहीं हम कल आज का ब्लॉग बहुत ब्यूटीफुल होने लगे, कल का तो उससे भी ज़्यादा ब्यूटीफुल होगा। तो आज हम ट्रेन में जाएंगे लुधियाने, पता नहीं कहाँ, ऐसे लुधियाने जाएंगे। वहाँ पर मेरे पता नहीं नानू दादी दादी नानी नहीं है, तो वहाँ पर हम जाके आपको मिलते हैं। ट्रेन से सीधा मैं आपको वहाँ मिलता हूँ, मैं पूरा रेडी भी नहीं हुआ, तो ट्रेन से जाके आपको सीधा वहाँ मिलता हूँ। ओके बाय। तो गैस मैं तो एकदम कपड़े बाकी तैयार हो गया। तो गैस 4 बजे की ट्रेन थी और 4 बज गए हैं। गैस आज हम तो आपको बताए वही जाएंगे, पंजाब में जाएंगे, अमृतसर को तो पार करके जाएंगे और फिर बाद में हम जाएंगे हिमाचल प्रदेश, चिंतपूर्णी जाएंगे, फिर पता नहीं कहाँ जाएंगे। और कल आज तो बस हम वहाँ जाएंगे और आप कल के ब्लॉग में देखना कि हम चिंतपूर्णी कैसे। ओके तो हम चलते हैं चिंतपूर्णी और ट्रेन में। सर अब आज ट्रेन तो मिस हो गया है, लेकिन अब 5 बजे ट्रेन, ओहो अब 5 बजे की ट्रेन है, फिर चलते हैं 5 बजे। ओके बाय बाय, मिलते हैं स्टेशन में। ओके बाय। गाइस तो पहुंच गए रेलवे स्टेशन में। तो गाइस आप पहुंच गए रेलवे बैग मारे दो फिर मुझे क्या पता कहाँ जाना है। पहले वीडियो देखना, पहले बाहर का सीन दिखा, फिर इधर क्या दिखा रहा है। बांधा ना भाई। इधर ये ना लगा ऐसे पापा टिकट लेकर आते, फिर हम चलते ट्रेन को। और ये आपको कितनी शक्ल दिखाना। हेलो गाइस, फ्लाइंग किस कर दो ना, कर दे। आती है इसको, वैसे आती है इसको करने, लेकिन अब नहीं करना। टिकट ले लिया, अब चलते हैं। अब चलते हैं भाई, कितने सारे लोग हैं। वही ट्रेन इसकी अगले वाली, ये ट्रेन
आगे मैं पीछे मत चल। अरे मैं आगे स्टेशन में पहुंच गया। वैसे मैंने वीडियो कम बनाई थी लेकिन बहुत मज़ा आया। वीडियो मैंने कम बनाई थी लेकिन बहुत मज़ा आया था, बहुत ज़्यादा। देखो कितनी अच्छी ट्रेन है। देखो दोपहर हो चुकी है, 5 बज गए हैं। अभी गए सभी जिसके घर जाना है ना, जिसके घर जाना है वो काश दूर है। ये सभी तो दूर ही जा रहे हैं। लाते में तुरते तुरते दर्द होगी। अब तो मुझे भी नहीं पता कितने बजे है, देखता हूँ कितने बजे है। ओहो बस 6:30 बज गया। 5 बजे तो हम निकले थे, 6:30 बज गए। और ठंड भी बस बहुत है। चलो भाई अब निकलते हैं यहाँ से बाहर। मम्मा पापा यहाँ से थोड़ी ताश कर गई। उसको क्या हो गया? बारिश को चल और 5:30 बजे, 6:30 बज गए। तो गाइस फाइनली मैं इस घर पे आ चुका हूँ। अब मैं इस रात ये रात यहीं रुकेंगे, बाद में चलेंगे। ओके तो ये रात हम यहीं रुकेंगे, बाद में कल हम चलेंगे हिमाचल प्रदेश, वही चंदपुरनी। ओके और यहाँ ये पूरा आपको मैं घर दिखाता हूँ, मैं आपको पूरा घर दिखाता हूँ। ओके लेकिन ट्रेन में बहुत ज़्यादा मज़ा आया। तो यार लाइट बंद कर देते हैं क्योंकि सारी जगह की लाइट ऑफ ऑन है। तो ओके मैं आपको दिखाता हूँ अभी। साउंड करते हैं। देखो यहाँ से एक और दरवाजा है, यहाँ से ऊपर एक और दरवाजा है, पीछे वो आगे, ये पीछे और ये चुटकुट या इसके बच्ची गई। मैंने तो ऑन ही की है जैसे कि भाई लाइट अब बंद भी कर दो। ओ भाई मैं ऑन ही करते रहता हूँ भाई। ऑफ करो हाँ हाँ की गम की यार यहाँ पर ना 24 घंटे छूटे ले रहा था। एक तो पहले यहाँ पर और मैं यहाँ पर वो साइकिल में तो उसने छूटे नहीं लिया। बस देखो की आ जाई दी नो अच्छे जूते लिए काके आ लिए जूते नो काके जैनी ओ आनी लेनी नो पी की पापा उन्हें माचिस फड़ पापा उन्हें ना फड़ ली की कहते हैं। अभी यहाँ पर रखी जा रहा है बस ऊपर, पता नहीं ऊपर क्या है, ऊपर तो मुझे भी नहीं पता। वो हाँ फिल्म मैं भी जा इधर की है। तो कुछ जहाँ से मैं आया वो देखो वहाँ की वहाँ पर ट्रेन की पटरी भी है। जहाँ से मैं अभी आया हूँ वही ट्रेन की पटरी है। अरे ये काश मैं यहाँ से नंग के गया था। ये मैंने रोड देखी थी, एक ही बस थी मैंने, ये काश मैंने देखी थी। अरे यार थोड़ी और पास करता हूँ।
भाई देखो कितनी पास की है मैंने। ये काश वो ट्रेन की बैटरी। अब चलते हैं, आज से मिलते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो गाइस, तो अभी साढ़े 10 बजे है, 10:30 नहीं 7:30 बजे है। तो आप देख सकते हो। और अब बस इस ब्लॉग को एंड करता हूँ। तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में होगी इस इमेज पे। तो हाँ जी रुको मम्मा, तो आपको तो पता ही है कल मैं जाने लगा हिमाचल प्रदेश। और ये मेरा नाम लेता है, मुझे पहले भैया बोला पाप लगता था, अब मुकेश। तो गाइस आपको कल देखा ही, कल मैं आप मेरा ब्लॉग बहुत मज़ेदार होने वाला है। और मैं बाद में मिलता हूँ।